आपको कहाँ से मिली थी? तो वो ना शायद से मेरे में कोई ग्लिच आ गया होगा, पर मैं प्रैक्टिस मोड में गई था। ये फाइल है मुझे ग्रैनी नहीं मिली। जहाँ पर मैं जाता था, जहाँ से मैं चला जाता था, वहाँ पर ग्रैनी आ गई। गाइस मैं सच्ची में कह रहा हूँ, मैं प्रैक्टिस मोड नहीं की। कुछ नहीं है इसमें, कुछ नहीं है। आज हम करने हैं इसके लिए बहुत सी वो देखी है यूट्यूब पर आज मैं क्या करने जा रहा हूँ, हेलीकॉप्टर एस्केप सिक्योरिटी की। देखो गाइस ऐसे में से ग्लिच हो जाता है, गाइस हम उठाएंगे नहीं, अपने अंदर ही चीज़ें पिक्चर। देखो गाइस मेरे में ग्लिच हो जाता है, जब मुझे नहीं पता क्यों होता है। तो गाइस सॉरी फॉर ग्लिच, अगर आपके नहीं होती तो को सब्सक्राइब कर दो। आपने नहीं देखा तो जल्दी से हेलीकॉप्टर में भी मिल चुकी है। चलते हैं जल्दी से चलते हैं। हाँ चलो अब चलते हैं। गाइस सॉरी मैं तो बैठ गया हूँ, चलो जल्दी से चलते हैं उधर। हाँ इसको फेंको।
सारी चीजें देखनी है। इसके बाद हमें शूटिंग करनी है। शूटिंग के लिए मुझे हाजिर हो गई। दिमाग खा के रखे। इसको छोड़ दो। भाई इसने ग्रैंड पर के हाथ में ना अगली बार इसकी गाय हम उसको भी खेलेंगे। फिकर ना हो। माँ की मैं फुद्दू सी मतलब फुद्दू सी है।
हेलीकॉप्टर एस्केप करेंगे ना, मेरे सामने ग्रैनी है, क्योंकि मेरी गेम जो ग्लिच है ना वो ना उसमें भी आ गया हेलीकॉप्टर वाला।